बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम एट क्लास। आई एम योर टीचर मिसेस हदीजा। नाउडेज वी आर डूइंग चैप्टर 3, दैट इज ऑपरेटिंग सिस्टम। नाउ वी हैव डन सम ऑफ द बेसिक ऑपरेशंस दैट कैन बी परफॉर्म यूजिंग विंडोज एज मोस्ट पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम। We have learned that how can we name or rename a file or folder. We also learned how can we create and open and close a file. We also learned the procedure or method of copying and to paste a file and folder. We also learned some of the shortcut keys to perform all these tasks. I hope you have done practice on the operations we have performed, and practice for doing, especially using shortcut keys, is very important, because shortcut keys are the faster method to perform these tasks. Today we will learn how can we install and uninstall different softwares. As we all know that operating system is a type of system software, we can say example or category of system software. And when you buy a new device, either it is mobile or computer or a laptop, operating system is usually installed on these devices. On the other hand, we have installed application softwares according to our needs, and we also call them apps in case of device mobile. Before using an application or before using an application software, we have to install it. Otherwise, we cannot use it, or we cannot perform that specific task using without the presence of that application software. Word installation means putting or adding a specific app or software into your computer so that you can use it according to your need. And when installed, or when we can say add application into our computer, it is usually installed or saved in your hard disk drive, one part of the hard disk drive, which is usually C drive. So installing a software, especially a beginner software, is compulsory before using it. For example, if you want to write an application, or you want to do assignment, or you want to make presentation, or either you want to make a result sheet or a sheet for test, then MS Office need to be installed. On the other hand, if you want to listen songs or you want to watch a video, then media players like VLC or Windows media or other media players need to be installed. And if you want some software related to viruses that will help you to detect and remove viruses, then you have to install some antivirus program. So according to your need, you have to install an application software before using it. Let's learn, or let's do practical how we will install software before using it. Let's see. I need VLC media player, VLC as media player in my computer, as I want to listen and view some videos, then I have to install it on my computer. Install karne ke do methods hain jo commonly use kiye jaate hain. One is that you can install a software through CDs, ki aap CDs buy karke le aaye. Dusra method jo aajkal zyada use kiya jata hai, that is downloading a software according to your need, and then you install it into your computer. Jab hum jo hai koi software download karte hain internet se, to usually wo downloads फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो जाता है उसका शॉर्टकट।
जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने जो एप्स अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल की हैं, ठीक है, वो यहाँ पे आपको नजर आ रही होंगी और बहुत सारे बच्चों को आइडिया भी होगा जो इस तरह के सेटअप्स होते हैं जिनमें आपको कंप्यूटर शो हो रहा होता है और साथ में सीरी शो हो रही होती है, दे आर यूजली सेटअप फाइल्स जिनके थ्रू हम डिफरेंट सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं। टुडे वी लर्न हाउ टू इंस्टॉल अ मीडिया प्लेयर। आई हैव डाउनलोडेड VLC फ्रॉम इंटरनेट। आप गूगल के ऊपर जाके अपनी पसंद का, अपनी मर्जी का या अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट जो आपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, लाइक मीडिया पे इंस्टॉल करना है, आप वहाँ पे गूगल में जाके लिखेंगे तो आपके पास बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। आप उनमें से किसी एक वेबसाइट से जो है ये मीडिया प्लेयर जो है वो डाउनलोड कर लोगे। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए यू हैव टू डबल क्लिक ऑन द आइकन, ठीक है, जो आपने डाउनलोड किया है। This window usually comes to ask you that you really want to install or add this app into your computer. And earlier this feature was not present in Windows XP or previous versions of Windows, but from security point of view, in Windows 8 or 10 especially, this feature is added so that if by mistake you have double clicked some of the icon or koi cheez khud hi automatically download ho ke install hona shuru hone ki koshish kare jo ki virus ki form mein hai to system aapse permission puche lega aur agar aapko lagta hai ki wo aap khud nahi install karna cha rahe the aur by mistake aisa ho gaya hai, theek hai, to aap yahi pe no kar sakte ho. As I want to install it, I will choose option yes. Right. Right. In different cases, different wizards are open. In this case, it's asking which language will you prefer, जो आपको नजर आ रही होगी उस application पे communicate करने के लिए. By default English है और मैं English को ही रहने दूंगी. If you press okay or yes, जहाँ जो भी option होगा, then a wizard window is open. Usually software install करने के लिए जो एक आपके पास dialog box आता है, जो window open होती है, उसको wizard कहा जाता है, जिसके जरिए से हम कोई भी software install करते हैं. And these wizards takes you to towards the completion of the software. Here it's giving some of the basic information and you will press next. Here is agreement for installing majority applications. You have to agree with the software. कुछ में यहाँ पे checkbox होता है और जब आप उस checkbox को click करते हो then आप agree करते हो, पर यहाँ पे ये इस तरह का ही जो है वो wizard है और इसमें आप में just next press करोगे तो means कि आप VLC media player के साथ जो agreement है, जो उसकी terms and conditions है, उससे agree कर रहे हो. Then बहुत सारी applications में एक choice होती है कि आप क्या उसके सारे features install करना चाहते हो या आप उसके कुछ features जो हैं वो skip करना चाहते हो. Most of the time हम जो default जो recommended भी होता है वो ही options रखते हैं और हम उसमें कोई changes नहीं करते. For example, अगर आप MS Office करते हो तो उसमें आपके पास choice होती है कि let's see आपने उसमें जो है कोई ऐसी एप्लीकेशन जो बिल्कुल यूज नहीं करनी है, जैसे इन्फोपाथ है, या आपको लगता है कि आप उसमें आउटो एक्सप्रेस यूज नहीं करोगे. एमएस ऑफिस के अंदर बहुत सारी एप्लीकेशन होती है, आपको लगता है आप सिर्फ जो बेसिक एप्लीकेशन है लाइक एमएस वर्ड, पावर पॉइंट और एक्सेल ही यूज करोगे तो आप जो है उसको सिर्फ उन्हीं को चूज कर लोगे. इट मीन्स कि आपने रेकमेंडेड जो सेटिंग है उसके बजाय खुद चूज किया है कि आप ये एप्लीकेशन या ये जो इसके टूल्स हैं वो इंस्टॉल करना चाहती हूँ. मैं बाय डिफॉल्ट जो रेकमेंडेड इसकी टूल्स हैं वो ही रहने दूंगी एंड आई विल प्रेस नेक्स्ट. हियर इट विल आस्क यू द पाथ ऑन विच यू वांट टू इंस्टॉल
द सॉफ्टवेयर, और ये हर सॉफ्टवेयर में आपके पास चॉइस आती है. बाय डिफॉल्ट जो है वो सी जो ड्राइव है, हार्डेस्ट ड्राइव की जो सी पार्टिशनिंग है, उसके अंदर जो प्रोग्राम फाइल्स का जो फोल्डर है, इसके अंदर आपके सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होते हैं, तभी आपको कंट्रोल पैनल के अंदर नजर आते हैं. By clicking on the browse option, you can install it on any other path. Like आप इसको जो है वो D drive के अंदर भी store कर सकते हो. अगर आपके पास E drive है तो आप वहाँ पे भी install कर सकते हो. मैं जो इसका by default path है C drive के अंदर program files, उसी के अंदर इसको install करूँगी. When you will press install, it will take a few seconds. And time will depend on the size of the software. अगर आपके software छोटे size के हैं तो वो जो है वो बहुत जल्दी install हो जाते हैं, और ऐसे software जो बड़े होते हैं जैसे MS Office एक बड़ा software है, उसके अंदर different और further applications हैं, उसको थोड़ा time ज़्यादा लगता है. इस तरह से जो antiviruses होते हैं उनकी size पे भी depend करता है time क्यों कितना लेंगे installation के लिए. I will press finish. And software will be installed on my computer. और उसके लिए shortcut icon है desktop के ऊपर बन जाएगा. Secondly, आपको कैसे पता चलेगा कि ये install हो गया है, उसका method क्या है कि हम control panel में search में control panel लिखती हूँ. By default भी मैं programs and features लिख सकती हूँ जहाँ पे मेरे वो तमाम softwares show हो रहे होते हैं जो मैंने install किए हैं. मैं लिखती हूँ कंट्रोल पैनल. कंट्रोल पैनल के अंदर जितनी भी आपकी बेसिक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटिंग्स आप करना चाहते हो वो मौजूद होती हैं. यहाँ पे मैं प्रोग्राम्स में जाऊंगी, ठीक है. प्रोग्राम्स और फीचर्स के ऊपर जब मैं क्लिक करूंगी तो यहाँ आप जो है देख सकते हो जितनी भी आपके कंप्यूटर के अंदर एप्लीकेशन लिस्ट डाउन हुई, यानी कंट्रोल पैनल, और कंट्रोल पैनल के अंदर प्रोग्राम्स एंड फीचर्स के अंदर आपको अपनी इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन नजर आ जाएंगी. ये यहाँ पे VLC मीडिया प्लेयर जो इंस्टॉल हुआ है, इससे पहले यहाँ पर नहीं था. सो दिस द मेथड हाउ कैन वी इंस्टॉल एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बिफोर इट्स यूज. राइट, नेक्स्ट, हाउ कैन वी अनस्टॉल अ सॉफ्टवेयर और अनस्टॉल एन एप्लीकेशन फ्रॉम आवर कंप्यूटर. एज वी ऑलरेडी लर्न दैट अननेसेसरी फाइल्स और फाइल नो लॉन्गर रिक्वायर्ड कैन बी डिलीटेड फ्रॉम योर कंप्यूटर. और इसी तरह से वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो हमें लगता है कि अब हमने बहुत अरसे तक इस्तेमाल नहीं करने हैं, या हमारे मोबाइल में या लैपटॉप में या कंप्यूटर में स्पेस कम हो जाती है और हमें किसी नई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ जाती है, तो तब भी हम जो ऑलरेडी इंस्टॉल सॉफ्टवेयर हैं उनको अनइंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है. और जब भी हम इसको अनइंस्टॉल करेंगे या हम नहीं चाहते उस सॉफ्टवेयर को अपने कंप्यूटर पे, हम उसको अनइंस्टॉल करेंगे. रिमेम्बर दिस डिफरेंस बिटवीन डिलीटिंग एंड अनइंस्टॉलिंग अ सॉफ्टवेयर. जब आप कोई फाइल डिलीट करते हो, एक्चुअली आप डेटा फाइल डिलीट कर रहे होते हो, लेकिन अगर आप कोई एप्लीकेशन आपकी रिक्वायर्ड ही नहीं है तो आप उसको क्या करोगे, अनइंस्टॉल करोगे. लेकिन अगर आप उसका सिर्फ शॉर्टकट आइकन डेस्कटॉप से डिलीट कर दोगे तो वो अनइंस्टॉल नहीं होगी. रिमेंबर दिस पॉइंट कि अगर आप कोई डेटा फाइल कंप्यूटर से डिलीट करते हो तो वो तो वहां से डिसअपियर हो जाती है और रिसाइकल बिन के अंदर चली जाती है. लेकिन आप एप्लीकेशन फाइल जैसे कि VLC का शॉर्टकट आइकन डेस्कटॉप पे बन गया था जब मैंने उसको इंस्टॉल किया है, अगर आप उसको डिलीट करोगे तो वो आइकन तो डिलीट हो जाएगा लेकिन आपके कंप्यूटर से वो एप्लीकेशन रिमूव नहीं होगी, इट विल बी देयर. राइट, प्रीवियस वर्जन के अंदर मैंने आपको बताया जैसे विंडोज XP तक जो है वो एड और रिमूव प्रोग्राम्स के नाम से फीचर आता था कंट्रोल पैनल के अंदर, जिसके थ्रू हम जो है इंस्टॉल प्रोग्राम को व्यू भी कर सकते थे और वहां से अनइंस्टॉल भी कर सकते थे. विंडोज XP के बाद के जितने वर्जन हैं लाइक विंडोज 7, 8 और 10 के अंदर प्रोग्राम्स एंड फीचर्स के नाम से कंट्रोल पैनल के अंदर एक आइकन है, फीचर है जिसके थ्रू हम सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर सकते हैं. लेट्स परफॉर्म प्रैक्टिकल हाउ विल अनइंस्टॉल एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दैट इज नो लॉन्गर रिक्वायर्ड, ठीक है. कंट्रोल पैनल के अंदर जाने का तरीका मैंने आपको बताया कि आप सर्च में जाके
ठीक है, आप स्टार्ट बटन से भी जा सकते हो, आपको इसके लिए जो है वो स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा या ढूंढना पड़ेगा। ठीक है, आसान मेथड ये है कि आप सर्च के अंदर कंट्रोल पैनल लिखें, ठीक है, और अगर आपको याद एग्जैक्टली फीचर का नाम कि कहाँ से मैं इंस्टॉल कर सकती हूँ, तो आप डायरेक्टली प्रोग्राम्स एंड फीचर्स भी लिख सकते हो। कंट्रोल पैनल में हम जाएंगे, कंट्रोल पैनल से हम प्रोग्राम्स वाले ऑप्शन में जाएंगे, यानी हमने नेटवर्क की सेटिंग्स नहीं करनी है, हमने सिक्योरिटी की नहीं करनी है, हमने हार्डवेयर की नहीं करनी है, क्लॉक या हमने कीबोर्ड की सेटिंग्स या अकाउंट्स वाली नहीं करनी है, हमें एक प्रोग्राम से रेलेवेंट कोई फीचर या कोई टास्क परफॉर्म करना है। सो आई विल चूज प्रोग्राम फीचर। हियर मैंने डिफॉल्ट जो प्रोग्राम है उनमें से डिलीट नहीं करना है या अनइंस्टॉल नहीं करना है, मैंने जो खुद इंस्टॉल किए हैं ठीक है उनमें से एक अनइंस्टॉल करना है, तो मैं यहाँ पे अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम ऑप्शन चूज कर लूंगी। अगर आप इसको भी करते हो तो यहाँ से भी आपको अपनी इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन जो है यहाँ पे नजर आ जाएंगी। मैं अनइंस्टॉल क्या करना चाहती हूँ, लेट्स सी, मैं VLC मीडिया प्लेयर को ही अनइंस्टॉल करना चाहती हूँ। आप देख रहे हो कि ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में यहाँ पे मौजूद हैं। I will right click on the application which I want to remove from a computer। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा अनस्टॉल और चेंज, ठीक है, मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगी। इट विल आस्क यू डू यू वॉन्ट टू चेंज दिस ऐप फ्रॉम योर कंप्यूटर, ठीक है, अनस्टॉल या आप चेंज करना चाहते हो, यस, ठीक है, और when you press yes, ठीक है, ये आपको पाथ बता रहा है कि आपका जो VLC मीडिया प्लेयर है वो कहाँ से अनइंस्टॉल होगा, ठीक है, जहाँ पे ये इंस्टॉल हुआ हुआ था वहीं से अनइंस्टॉल होगा। आई विल प्रेस नेक्स्ट और यहाँ पे ये अनइंस्टॉल सिलेक्ट हुआ हुआ है, अनइंस्टॉल। कुछ एप्लीकेशंस के अंदर इतना बड़ा प्रोसीजर नहीं होता है, जस्ट आप अनइंस्टॉल पे जब क्लिक करते हो तो आप सिर्फ पूछता है कि आप वाकई इसको अनइंस्टॉल करना चाहते हो, और उसके बाद जब आप कहते हो यस तो वो आपका अनइंस्टॉल करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। वो कह रहा है कि अनइंस्टॉल वाला जो विजिट है इट इज कंप्लीटेड, सो VLC मीडिया प्लेयर इज नो लॉन्गर हियर, सो इट इज डिलीटेड फ्रॉम योर कंप्यूटर। आप देख सकते हो यहाँ पे इसका शॉर्टकट आइकन भी मौजूद नहीं है। सो दैट्स हाउ वी remove or uninstall a software from our computer. Right. Next topic is how can we format hard disk. What does mean by formatting? Formatting का मतलब होता है कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे कंप्यूटर की जो हार्ड डिस्क है उसके ऊपर जो डेटा स्टोर है वो हमें सारे के सारा नहीं चाहिए, तो चाहे हम उसको वन बाय वन डिलीट करें, हम उसको एट वंस सारा डिलीट कर सकते हैं, अरेज कर सकते हैं ताकि हम नया डेटा इंस्टॉल उसके ऊपर सेव कर सकें, एंड दिस फीचर इज कॉल्ड फॉर्मेटिंग हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क जो आपके कंप्यूटर की प्राइमरी जो है परमानेंट स्टोरेज डिवाइस है, हमने चैप्टर 2 के अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ स्टोरेज डिवाइसेस पढ़ा था। रैम इज प्राइमरी टेम्पररी स्टोरेज डिवाइस, बट हार्ड डिस्क इज प्राइमरी का मतलब बेसिक स्टोरेज डिवाइस है एंड इज परमानेंट स्टोरेज, परमानेंट डेटा को स्टोर करके रखती है, आप उसको बाद में भी यूज कर सकते हो। बट समटाइम्स बिकॉज ऑफ वायरस और समटाइम फॉर अदर रीजंस कि आप कि जो फाइल्स है वो बहुत ही मेस क्रिएट हो जाता है, तो उसके लिए आप ये चाहते हो कि आप इतना सारा क्लीन करके हार्ड डिस्क को दोबारा नए सिरे से उसके ऊपर जो है वो डेटा सेव करें। फॉर दिस आप क्या करते हो, उसको फॉर्मेट करते हो। फॉर्मेटिंग विल अरेज ऑल द डेटा विच इज स्टोर्ड ऑन योर कंप्यूटर्स हार्ड डिस्क, ठीक है, और यूजली ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर एक फाइल सिस्टम एक ऐसी एप्लीकेशन होती है जिसके थ्रू वो ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क को फॉर्मेट करता है। फाइल सिस्टम एक्चुअली कुछ प्रोग्राम्स हैं, कुछ एप्लीकेशंस हैं जो फाइल्स एंड फोल्डर्स को मैनेज करने के लिए यूज हो रहे होते हैं, और जब हम उस फाइल सिस्टम जब हम फॉर्मेट करते हैं हार्ड डिस्क को तो एक्चुअली वो फाइल सिस्टम एक्टिवेट होता है, वो जो है वो उसको फॉर्मेट करता है। अब फॉर्मेटिंग
की एग्जाम्पल बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे कोई किसान एक नई फसल उगाना चाहता है किसी खेत के अंदर, वो पिछली फसल जो होती है उसको बहुत अच्छे तरीके से साफ करता है ताकि जो पुरानी वहां पे कोई रूट्स रह गई, रूट्स पड़ी हैं, कोई और इस तरह की पुरानी जो उसकी क्रॉप्स हैं, जो भी वहां पे उसने ग्रो किया था, वो नई वाली फसल को परफेक्ट ना करे। तो हम यूजली हार्ड डिस्क को उस वक्त फॉर्मेट करते हैं कि हमें लगता है कि हमें अपना डेटा ढूंढना मुश्किल हो गया, बहुत ज्यादा डेटा हो गया है, कुछ फाइल्स करप्ट हो गई हैं, ठीक है, और हमें हार्ड डिस्क मैनेज नहीं हो रही है, ठीक है, और आपको लोकेट करना मुश्किल हो रहा है अपनी फाइल्स और फोल्डर्स को। तो हम एक दफा फिर अपनी हार्ड डिस्क को फॉर्मेट करते हैं यूजिंग फाइल सिस्टम एप्लीकेशन, जो आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम का बिल्ट इन पार्ट है। राइट हम जो हैं जो अगर हार्ड डिस्क की 3-4 पार्टीशंस बनी हुई हैं, हम एक सिंगल पार्टीशन को भी फॉर्मेट कर सकते हैं और हम पूरी हार्ड डिस्क को भी फॉर्मेट कर सकते हैं, ठीक है। वन थिंग, जब आप नया कंप्यूटर बाय करते हो उसके अंदर जो हार्ड डिस्क लगी हुई होती है वो ऑलरेडी फॉर्मेटेड होती है, फॉर्मेट करके उसके ऊपर एक ऑर्गेनाइज्ड वे में फाइल सिस्टम जो है एक पैटर्न बनाता है ताकि आपको फाइल स्टोर करना और लोकेट करना आसान हो। लेकिन अगर आप जो है कुछ अरसे बाद, आपको कुछ सालों के बाद लगता है कि आप मैनेज नहीं कर पा रहे हो अपनी हार्ड डिस्क को अच्छे तरीके से, तब आप उसको फॉर्मेट कर सकते हो, या फिर नई एडिशनल हार्ड डिस्क खरीदते हो, ठीक है, तो आप उसको फॉर्मेट कर सकते हो। एंड रिमेम्बर, जब आप फॉर्मेट करते हो हार्ड डिस्क को तो आपका जितना भी डेटा उसके ऊपर स्टोर हुआ हुआ होता है वो सारा अरेज हो जाता है, डिलीट हो जाता है, और वो आप वहां से गेट नहीं कर सकते वापस। फॉर दिस रीजन इट इज गुड चॉइस कि आप जितना भी डेटा उसका कहीं बैकअप ले लें, बैकअप का कॉन्सेप्ट हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है, उसको कहीं और स्टोर कर लें किसी सीडी के ऊपर, अगर ज्यादा है तो एक से ज्यादा सीडीज के ऊपर स्टोर करना पड़ेगा, या पोर्टेबल हार्ड डिस्क के ऊपर स्टोर कर लें, ताकि अगर आप जब हार्ड डिस्क को फॉर्मेट कर लें तो वापस अपना डेटा जो है अपने कंप्यूटर के अंदर सेव कर सकें। सो बिफोर फॉर्मेटिंग अ हार्ड डिस्क यू मस्ट टेक बैकअप ऑफ योर डेटा ऑन एनी अदर डिवाइस। I will not perform complete operation of formatting the hard disk, लेकिन मैं आपको option बता सकती हूँ, show कर देती हूँ कि कैसे hard disk को format कर सकते हो। Let's see, यहाँ पे ये D drive है, दो drives बनी हुई मेरे computer में, hard disk एक C जिसके ऊपर मेरे programs और software और applications install हुई हैं, operating system भी C drive के ऊपर है, लेकिन जो मेरा data है, जो मेरा personal data है सारा, वो कहाँ D drive में है। अगर मैं इसको फॉर्मेट करना चाहती हूँ, आई विल प्रेस राइट क्लिक और यहाँ पे ये देखिए फॉर्मेट का ऑप्शन आता है। जब आप इसको फॉर्मेट को सिलेक्ट करते हो तो ये आपको इंडिकेशन देता है कि दिस प्रोसेस विल अरेज ऑल द डेटा एंड यू विल नो लॉन्गर गेट इट बैक। सो आपने डेटा को कहीं और सेव जरूर करना है बिफोर performing this operation. I'm not going to perform this operation because I cannot lose my important or precious data. Right. Next topic is related to actually formatting hard disk. Directly इस तरीके से relate कर रहा है कि हमने पढ़ा कि format जब भी हम करते हैं hard disk को या किसी भी USB को भी हम format कर सकते हैं, ठीक है, अपनी और भी secondary storage device को हम format कर सकते हैं, उसे क्या होता है हमारा सारा data जो है वो delete हो जाता है और हम उसको वापस भी हासिल नहीं कर सकते। For this reason, copying or storing an additional copy of that data that we are going to format is called taking backup of the data. यानी जब हम वो data जिसका हमें डर है कि वो किसी वजह से जो है वो डिलीट हो जाएगा, अरेज हो जाएगा, ठीक है, हम उसकी जो एडिशनल कॉपी बना लेते हैं और हम किसी और सेकेंडरी स्टोरेज में, यूएसबी में, पोर्टेबल हार्ड डिस्क में या सीडी में स्टोर कर लेते हैं, दिस प्रोसेस इज नोन एज टेकिंग बैकअप, ठीक है, बैकअप लेके रखना। सिर्फ यही रीजन नहीं है, फॉर्मेटिंग ही रीजन नहीं है जिसकी वजह से हम जो है बैकअप्स लेते हैं, एक और रीजन जो बैकअप लेने की होती है डेटा की, वो वायरस
कभी आपके कंप्यूटर में आना है, ऐसे कंप्यूटर्स ऐसे लैपटॉप्स जो 24 आवर्स इनके ऊपर इंटरनेट ऑन होता है और आप उसके ऊपर काम कर रहे होते हो और आप इंटरनेट के ऊपर ब्राउजिंग भी कर रहे होते हो, डिफरेंट वेबसाइट्स को सर्च कर रहे होते हो, या आप USB लगाते हो अपने कंप्यूटर के साथ, तो आपके कंप्यूटर के अंदर वायरस आने के चांसेस होते हैं. सो इससे आपका डेटा जो है वो डिलीट हो सकता है. सो इट इज a precautionary method from losing your data, or it is protection from losing your data. Ya aapka data lost na ho jaye, aap us data ki additional copy jo hai kisi aur secondary storage device mein leke rakh le, and this is called backing up data or taking backup of data. Right. सेकेंड रीजन मैंने आपको क्या बताई कि वायरसेस या वॉर्म्स जो होते हैं डिफरेंट, वो भी आपके डेटा को जो है वो करप्ट कर सकते हैं. इसके अलावा एक्सीडेंटली आपसे फाइल डिलीट हो सकती है, कोई और आपके कंप्यूटर को यूज कर रहा है उससे आपकी इंपॉर्टेंट फाइल डिलीट हो सकती है. तो जरूरी है कि आप उस डेटा का बैकअप लेके रख लें. कंपनीज जिनके एम्प्लॉयज जो है वो बहुत मेहनत से डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करते हैं, डिफरेंट काम कर रहे होते हैं, ठीक है, वो उस डेटा का बैकअप जरूर लेते हैं. आइदर दे टेक बैकअप वीकली और समटाइम वो डेली बेसिस पे भी जो है वो डेटा का बैकअप लेके रख रहे होते हैं. जैसे आजकल हम अपने मोबाइल से भी स्पेस को फ्री करने के लिए अपने डेटा को ऑनलाइन एप्स के ऊपर, वो क्लाउड्स कहा जाता है, उसके ऊपर अपलोड कर देते हैं. लाइक गूगल ड्राइव इज वन ऑफ द एग्जाम्पल, ठीक है, या सैमसंग क्लाउड जो है उसके ऊपर हम अपलोड कर देते हैं. हम अपने आप को ईमेल कर सकते हैं, और जब आपने फॉर्मेट किया है उस वजह से बैकअप किया था या वायरस की वजह से करप्ट हो गया है, करप्ट हो सकता है, तो आप जो है उस डेटा को वापस अपने कंप्यूटर के अंदर सेव कर सकते हो अगर आपने उसका बैकअप लेके रखा हुआ है. सो टेकिंग बैकअप रेगुलरली इज वेरी इंपॉर्टेंट, स्पेशली अगर आप किसी प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में काम कर रहे हो. जो एम्प्लॉयज हैं जो कहीं काम कर रहे होते हैं वो रेगुलरली अपने डेटा का बैकअप ले रहे होते हैं. राइट Next topic that we are going to discuss is what is difference between virus and worm. एक रीजन जो हमने बैकअप लेने की पड़ी वो ये है कि किसी वायरस की वजह से भी हमारे कंप्यूटर के अंदर जो डेटा होता है वो रिमूव हो सकता है. हम अपना डेटा लूज कर सकते हैं बिकॉज ऑफ वायरसेस, और वायरस जो है वो इंटरनेट के थ्रू भी आ सकते हैं, जो आप इंटरनेट को यूज कर रहे होते हो, और USBs के थ्रू भी आ रहे होते हैं आपके कंप्यूटर के अंदर. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सच कैटेगरीज जो आपके डेटा को हार्म कर सकती हैं. टू ऑफ देम आर वायरस एंड वॉर्म्स. व्हाट इज डिफरेंट बिटवीन वायरस एंड वॉर्म? वायरस इज अ कंप्यूटर प्रोग्राम, होता है कंप्यूटर प्रोग्राम ही, जैसे आपके कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कंप्यूटर प्रोग्राम होता है, या सिस्टम सॉफ्टवेयर भी आपके सेट ऑफ प्रोग्राम्स हैं. तो वायरस भी एक प्रोग्राम ही होता है, बट एक मलिशियस कंप्यूटर प्रोग्राम होता है. मलिशियस का मतलब ये होता है जिसका मकसद आपके कंप्यूटर के अंदर जो डेटा स्टोर हुआ हुआ है उसको नुकसान पहुंचाना है. मलिशियस का मतलब होता है दैट इज गोइंग टू हार्म योर कंप्यूटर. Worm is also a type, or we can say a class or subclass of the virus. It means कि virus is generic form है, एक common term है, उसकी एक जो subclass है, ठीक है, वो क्या है? Worm है. The second difference between virus and worm is that that usually virus harms a computer by copying itself without the knowledge of the user. इसका क्या मतलब है कि जब मैं इंटरनेट से कोई फाइल डाउनलोड कर रही हूँ या मैं इंटरनेट से कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रही हूँ, मैं ईमेल मुझे किसी ने की और मैं वहाँ उसके थ्रू कोई अटैचमेंट डाउनलोड कर रही हूँ, तो अनकॉन्शियसली उसके साथ जो वायरस अटैच हुआ हुआ है वो मेरे कंप्यूटर के अंदर आ सकता है. आजकल तो आप जितने भी ईमेल प्रोग्राम्स हैं उनके अंदर ये सिक्योरिटी का ऑप्शन होता है कि वो स्कैन करते हैं जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट किसी ने सेंड किया, अगर उसके साथ वायरस होता है तो आपको इंस्टॉल नहीं करने देते हैं. लेकिन पहले जब इस तरह की फैसिलिटीज नहीं थी ईमेल प्रोग्राम्स के अंदर, तो जो सबसे बड़ा रीजन
था जो एनर्जी सबसे बड़ी सोर्स थी आपके कंप्यूटर के अंदर वायरस आने की, वो ईमेल्स के साथ जो अटैचमेंट्स होती थी वो थी, ठीक है। तो जो वायरसेस होते हैं वो कंप्यूटर यूजर की नॉलेज के बगैर ही आपके कंप्यूटर के अंदर स्टोर हो जाते हैं। ऑन द अदर हैंड जो वॉर्म्स होते हैं वो यूजली एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर को जब हम कनेक्ट करते हैं, नेटवर्किंग करते हैं, तो उस वक्त वो ट्रेवल करके जाते हैं कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के पास, ठीक है। और समटाइम कोई इंसान कोई फाइल कॉपी नहीं भी कर रहा होता है, कोई डेटा डाउनलोड नहीं भी कर रहा होता है, या कोई डेटा शेयर नहीं भी कर रहा होता है, तो तब भी वॉर्म्स जो है नेटवर्क को यूज करके, नेटवर्क का मतलब है दो कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड हैं, उस नेटवर्क को यूज करके एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रेवल कर जाते हैं। देन मोस्टली जो वायरसेस हैं बहुत तरह के हार्म्स कंप्यूटर को पहुंचा सकते हैं। वन ऑफ देम इज दैट दे कैन स्लो डाउन द कंप्यूटर, अदर वन इज दैट दे कैन डिलीट द फाइल्स, और दे कैन करप्ट द फाइल, और करप्ट करने का नुकसान ये होता है कि फाइल जो है आप ओपन ही नहीं कर सकते, आपके लिए वो यूजफुल नहीं रहती और आपको उसको डिलीट ही करना पड़ता है। जो वॉर्म्स होते हैं वो यूजली जो कम्युनिकेशन है उसको स्लो डाउन करते हैं, क्योंकि दे आर रिलेटेड टू द नेटवर्क, ठीक है। कम्युनिकेशन कैसे स्लो करते हैं, अगर आपने किसी कंप्यूटर से आप डेटा लेना है, ठीक है, और या आपने कंप्यूटर को किसी से देना है, जैसे आप इंटरनेट के ऊपर कोई चीज अपलोड कर रहे हो या यूट्यूब से कोई चीज डाउनलोड कर रहे हो, तो ये उस कम्युनिकेशन को क्या करेंगे, स्लो डाउन कर देंगे। ऑन द अदर हैंड वायरसेस क्या करते हैं, फाइल्स को डिलीट करते हैं, फाइल्स को करप्ट करते हैं, ठीक है, और आपके जो सिस्टम है उसको स्लो डाउन करते हैं। कुछ वायरसेस आपके सिस्टम को शट डाउन करना स्टार्ट कर देते हैं, कुछ आपके सिस्टम को रीस्टार्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, तो इस तरह से आपके आपको नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। Examples of virus are MyDoom and Trojan viruses. On the other hand, CodeRed and BioBlast are the examples of worms. That's all from today's lecture. I hope कि आपको आज का topic समझ आया होगा. What you have to do after listening this lecture, you have to attempt activity corner, जिसके हम जो है कुछ parts already कर चुके हैं। You have to attempt question number 2 and part C, in which you have to write down the 3 ways how to close a file. ये mistakenly यहाँ पे question लिख दिया गया है, actually आपने install a software. Question क्या है, so students, what you are going to do as your assignment, you have to perform, or you have to write down answers of these questions given in your activity corner. The first question is part C, that is why softwares need to be installed before use, and you can find the answer on page number 24 under topic installing software. Next question or next part is that you have to mention 3 steps, that how can we remove a software from your system, and this answer of this question is given on page 28 under topic installing software, and you can write down steps 1, 2, and 3 listed on that page. Next, you have to tell what is formatting, or what does my formatting, and why formatting is required. Answer of this question is at page number 28. Otherwise, you can search answer from the internet as well. Then at last, you have to differentiate between virus and worm. You can take help from the presentation. Otherwise, little bit difference is given under topic making backups on page number 28. This is your assignment that you have to submit in next 48 hours so that your attendance can be marked. Thank you so much. I hope कि आपको topic समझ आया होगा. If you have any queries, you can ask me in my subject group.